हे गाइस, वेलकम टू मिस्टर देर यूट्यूब चैनल। सर्दी का मौसम जैसे जैसे यार सीजन बढ़ते जा रहा है, दिसंबर जनवरी जैसे जैसे पास में आ रहा है यार, सबको कोल्ड होते जा रहा है। कॉमन कोल्ड अब बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है, फ्री का नाम इसीलिए है। तो हम कुछ होम ट्रीटमेंट्स अप्लाई करते हैं क्योंकि आपको हर वक्त मेडिसिन खाना यार ठीक नहीं है, बॉडी के हिसाब से ठीक नहीं है। सो अभी मुझे थोड़े दिनों पहले यार कोल्ड हो गया था, फीवर नहीं, कोल्ड हो गया था, ठंडा हो गया था। तो उसी ये सब ट्रीटमेंट्स मैंने यूज़ किया, उसका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। बहुत जल्दी मेरा एक कोल्ड ट्रीट हो गया। अभी सेमेस्टर्स है तो उससे पहले मुझे अपना कोल्ड ठीक करना था। तो ये सारे चीज़ मैंने यूज़ किए एंड बहुत बेनिफिट्स इन्होंने शो किया। तो ये एक्सपीरियंस मैं आपको शेयर करना चाहता हूँ। तो देरी किस बात की, वीडियो को शुरू करते हैं। कोल्ड जब है ये तेल ऑयल मैजिकल पोशन के जैसे काम आता है क्या ये है सरसों का तेल, दैट इज मस्टर्ड ऑयल। जब इसको आप कंबाइन करते हैं गार्लिक के साथ और इसको एक कोई भी पैन या यूटेंसिल ले लो, इससे अच्छे से उसको बॉईल करता है 5 to 6 मिनट्स के लिए। ये जो ऑयल बनता है ये मैजिकल पोर्शन की तरह काम करता है। इसको आपको अप्लाई करना रहता है अपने फीट में एंड फोरहेड एंड ईयर्स के आसपास। एंड इसका इफेक्ट आपको 1 या 2 बार सिर्फ अप्लाई करने के बाद आपको पता चल जाएगा। आपको इफेक्ट आपको पता चलोगे यार, चला गया यार, सर्दी मेरा चला गया। अभी दूसरे आइटम की ओर चलते हैं, दूसरे ट्रीटमेंट की ओर चलते हैं, जो कि है गार्लिक। ये नया चीज़ है। मम्मी ने बोला दैट यू हैव टू स्मैश दिस गार्लिक अप, क्रश करना है एंड यू हैव टू अप्लाई इट ऑन योर चेस्ट। मम्मी ने किया एंड ओवरनाइट मैं ठीक हो गया। सीरियसली बता रहा हूँ, ये मेरा एक्सपीरियंस मैं आपको बता रहा हूँ, ओवरनाइट ठीक हो गया। थर्ड आइटम की ओर, ये एक ड्रिंक है, यू हैव टू हैव जिंजर। इसको भी आपको क्रश करना है और इससे 2 या 3 बूंद मुश्किल से आपको मिलेगा, उसको आपको यूज करना है। एंड दिस इज तुलसी लीव्स, यू कैन सी दिस इज तुलसी लीव्स। इसको भी क्रश करने के बाद आपको 2 ही बूंद या 3 बूंद मुश्किल से मिलेगा उसको। एंड दिस इज हनी। इन तीनों चीज को आपको मिलाना है एंड वो आसपास 1 स्पून जितना होगा वो लिक्विड जो फॉर्म होगा, एक सिरप टाइप का, उसको आपको कंज्यूम करना है। एंड वो इंटरनली आपको बहुत ज़्यादा पावरफुल बना देगा, आपको हीटअप कर देगा। एंड अगर आपको कफ का भी इवन प्रॉब्लम है, उसको भी क्योर करने के लिए ये बहुत सक्षम है। आप भी नाक से यार सांस नहीं ले पा रहे, अगर आपको इस टाइप का प्रॉब्लम हो जाता है तो आप क्या करेंगे, आपको लेना है वेपर या यानी मतलब समझाता हूँ, एक बड़े से यूटेंसिल में पानी यार भर लेना है एंड यू हैव टू हीट इट अप अंटिल द स्टीम कम्स। आपको ढक के रखना है क्योंकि ना स्टीम आपको वेस्ट करने नहीं देना। उसमें थोड़ा सा विक्स पेपर अप डालना है एंड यू हैव टू पुट अ क्लॉथ ऑन इट, ऐसे ढक लेना है। आई पुट अ पिक्चर ओवर हियर एंड उसको अच्छे से सांस लेना है। तो जो म्यूकस यहाँ रहता है वो मेल्ट अप हो जाता है एंड दिस विल प्रूव वेरी बेनिफिशियल। दूसरा चीज आप कर सकते हैं, अगर आपको थ्रोट में प्रॉब्लम हो रही है देन यू कैन डू गार्गलिंग। यार गर्म पानी, नमक थोड़ा डालना है एंड यू आर गुड टू गो। सो ये सारे जो आप चीज अगर कर लेंगे, आई गारंटी यार 1 या 2 दिन के अंदर, मैक्स टू मैक्स 2 दिन, आप पूरी तरीके से ठीक हो जाएंगे। आपको मेडिसिन लेने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। So this was for the video. See you in the next video. Till then, bye bye and sign your nara.